फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडिया नेचुरल मेडिको। आज हम बताने जा रहे हैं आपको काली खांसी और इसके उपचार के बारे में। वीडियो नंबर 3 में दही 2 चम्मच, चीनी 1 चम्मच, काली मिर्च का चूर्ण 360 मिलीग्राम मिलाकर चटाने से बच्चों की काली खांसी मिट जाती है। दोस्तों, आप हमारे इंडियन नेचुरल मेडिको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।